क्या आपको पता है अंग्रेज़ी भाषा का सबसे छोटा सेंटेंस कौन सा है? और क्या आप जानते हैं जिस चॉकलेट को खाकर आपका मूड हैप्पी रहता है वही चॉकलेट आपकी डॉग की जान ले सकता है? क्या आप अपनी ब्रेथ होल्ड कर कर मर सकते हैं? इस वीडियो में आप ऐसे फैक्ट्स को देखोगे कि बस इतना ही। थैंक यू। फैक्ट नंबर 18। ये जो सेंटेंस आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो इसमें कुछ खास बात है। दरअसल इसमें इंग्लिश लैंग्वेज के सब अल्फ़ाबेट्स हैं, जैसे कि यहाँ पर ए है या बी है, वैसे ही सारे अल्फ़ाबेट्स इसमें हैं। फैक्ट नंबर 17। बहुत लोग मानते हैं कि हमारा स्ट्रॉन्गेस्ट मसल हमारी टंग है, बट ये गलत है। असल में हमारा स्ट्रॉन्गेस्ट मसल मैसेडर है। आप ये आर्टिकल भी देख सकते हो। एंड स्लीप टाइम। अकॉर्डिंग टू स्टडी ऑफ एंड्स, ये पाया गया है कि एंड्स एवरेजली 4 घंटे 48 मिनट सोती है पर डे। फैक्ट नंबर 15। क्या आप जानते हैं इंग्लिश लैंग्वेज का सबसे शॉर्टेस्ट कंप्लीट सेंटेंस कौन सा है? तो वो ये है, यानी मैं हूँ। शॉर्टेस्ट कंप्लीट सेंटेंस। This is exactly what I've been waiting for. This is exactly, I don't mean to sound like Cat Williams, but this is exactly what I've been waiting for. ये जो दो वर्ड्स आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं, दरअसल ये दो ही वर्ड्स हैं इंग्लिश लैंग्वेज में जो जिसमें सारे 5 वॉवल्स ऑर्डर में हैं। फैक्ट नंबर 13। क्या आप जानते हैं यूनाइटेड स्टेट्स के हर सिटीज़न के पास एवरेजली 2 क्रेडिट कार्ड्स होते हैं? क्या आपको पता है टाइपराइटर सबसे लंबा वर्ड है जिसको कीबोर्ड के सिर्फ एक लाइन के लेटर से बनाया जा सकता है? फैक्ट नंबर 11। क्या आपको पता है जो चॉकलेट हम खाते हैं वही चॉकलेट आपके डॉग को मार सकता है, क्योंकि चॉकलेट के अंदर एक थियोब्रोमाइन नाम का केमिकल होता है जो आपके डॉग के हार्ट और नर्व सिस्टम को अफेक्ट कर सकता है। फैक्ट नंबर 10। वुमेन जो होती है ना, वुमेन वो नियरली डबल टाइम ब्लिंक करती हैं कंपेयर टू मैन। जो पिग्स होते हैं ना, पिग्स, उसको फिजिकली स्काई को देखना इम्पॉसिबल होता है। और एक फैक्ट है, I don't know. जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो ये इंग्लिश लैंग्वेज का सबसे टफेस्ट टंग ट्विस्टर है। ट्राई करके देख लो। मैं तो नहीं करूँगा, मेरा तो पहले से ही ब्रांड बच कर रखा है मेरी पहली वॉइस वीडियो में। फैक्ट नंबर 7। क्या आपने क्रोकोडाइल को टंग बाहर निकालते देखा है? नहीं देखा होगा, क्योंकि उसके माउथ में ऐसे मेम्ब्रेन होते हैं जिससे उसकी टंग बाहर नहीं निकलती और ना ही मूव होती है। क्या आपको पता है स्नेल 3 इयर्स तक कंटिन्यूसली सो सकते हैं? क्या आप अपनी ब्रेथ होल्ड करके मर सकते हैं? तो जवाब है नहीं, क्योंकि जब आपकी बॉडी में से सारे ऑक्सीजन ख़त्म हो जाएगी तब ऑटोमेटिकली आप मजबूर हो जाओगे इनहेल करने के लिए। फैक्ट नंबर 4। क्या आप जानते हैं पोलर बियर्स ज़्यादातर अपना लेफ़्ट हैंड यूज़ करते हैं? क्या आपको पता है 1987 में अमेरिकन एयरलाइन ने फर्स्ट क्लास में दिए जाने वाले सलाद में से एक ऑलिव फ्रूट यानी ये हटाकर $40,000 के बचत की। फैक्ट नंबर 2। जैसे हम अपने टंग से टेस्ट लेते हैं वैसे ही बटरफ्लाइज अपनी फीट यानी पैर से टेस्ट लेती है। फैक्ट नंबर 1। क्या आपने सोचा है कभी कि लोग हमें ब्लेस यू क्यों कहते हैं जब हम चीखते हैं? वो इसलिए क्योंकि जब हम चीखते हैं तब कुछ मिली सेकेंड्स के लिए हमारी हार्ट बीट स्टॉप हो जाती है। आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको मेरी पहली वॉइस वीडियो अच्छी लगी होगी। Oh, hell no!